गुड मॉर्निंग बच्चों। वर्कशीट में हम आपको अब जीके करवा रहे हैं और जीके में क्या है, वर्कशीट 84 साउंड ऑफ एनिमल्स। जो एनिमल्स हैं जो बोलते हैं उनकी आवाज़ को आपने यहाँ पे ऊपर दिखाया गया है और आपने उसको देखकर क्लू बॉक्स में से एनिमल्स के नाम लिखने हैं। अब जैसे नंबर 1 पे क्या है, हॉर्स, तो मैडम ने हॉर्स लिखा है HORSE हॉर्स। हॉर्स क्या करता है, डैड ने, ये क्या करता है, ने। नंबर 2 है लॉइन, यहाँ से मैडम ने लॉइन लिखा है LION लॉइन। लॉइन क्या करता है, रोर्स, एन एनिमल डैट रोर्स, दहाड़ता है। नंबर 3 काओ, ये काओ है। काओ क्या करती है, मूस, एन एनिमल्स मूस, ये कैसे बोलते हैं, इसकी वॉइस को क्या कहते हैं, मूस। अब नेक्स्ट है 4 नंबर गोट, ये क्या बनी है, गोट GOAT गोट। गोट क्या करती है, ब्लीड, क्या इसकी बोली को क्या, वॉइस को क्या कहते हैं, ब्लीड। नेक्स्ट है डोंकी, DONKEY डोंकी, यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है डोंकी। और ये क्या करता है, ब्रेस, क्या करता है ये, ब्रेस। नेक्स्ट है कैट, CAT कैट। कैट क्या करती है, म्यूज़, ये क्या करती है, इसकी आवाज़ को क्या कहते हैं हम, वॉइस को म्यूज़। नेक्स्ट है 7 एलिफेंट, ELEPHANT। और एलिफेंट्स क्या करता है, ट्रम्प्स, क्या करता है, ट्रम्प्स। 8 नंबर है मोंकी, MONKEY मोंकी। मोंकी करता है चैटर्स, क्या करता है ये, चैटर्स। नेक्स्ट है फ्रॉग, FROG फ्रॉग। फ्रॉग की वॉइस को क्या कहते हैं, क्रॉक्स, क्या कहते हैं हम इसको, क्रॉक्स। तो बच्चों आपने इसको बुक में भी करना है और लर्न भी करना है। ओके बच्चों।